and now we are going to see these two remaining points, that is leakage and fringing in the magnetic circuit. So I hope you all are ready to learn about this. So let's see what exactly this magnetization is all about. We have one coil, and the coil is producing a magnetic field. Now, as soon as we provide an electric supply to the magnetic field, so it will be experiencing an current flowing through the coil, and that current is actually causing the magnetic field creation. Now, you know that the magnetic field has two poles, or polarity we can say, N and S. So how exactly the strength of that magnetic field is changing, how the magnetic flux lines are accumulated there, and what is the effect of changing the electric polarity, electric supply, that is all about the magnetization curve, which we have seen earlier. Now, when we talk about the circuit, magnetic circuits, there are always some challenges, always some problems associated with it. वैसे ही एक problem है कि अगर हमारे magnetic circuit में, जैसे electric circuit में we have conductor, in magnetic circuit we have core. So core अगर break होता है, तो भी आपका मैग्नेटाइजेशन जो होता है, मैग्नेटिक सर्किट जो होता है, वो मैग्नेटिकली अच्छे से काम कर सकता है, बट उसमें कुछ दिक्कत आती है, और वो जो प्रॉब्लम्स है, वो जो दिक्कतें हैं, उसका नाम है लीकेज एंड फ्रिंजिंग। तो ये दोनों को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे, किस तरह से इसे समझेंगे, ये आज हमें देखना है। सो आई होप यू ऑल आर रेडी टू लर्न अबाउट दिस। तो ये कोर है, कोर का एक रिप्रेजेंटेशन है। तो यू कैन सी हियर the magnetic lines of flux are passing through the core. Okay, hello. So this particular core is representing the magnetic lines of flux, which are flowing through the core as well as apart from the core. We can see this path. I don't know whether you are able to see my pointer. Yes, this is the pointer. So this pattern of this magnetic flux lines, though you can see that the count, the number of these lines are very small. 1, 2, 3, 4. It is just for representation. Also here and here. So this particular lines, we call it as a leakage flux. The flux which is going out of the magnetic field and it is again coming back to the core, so we call it as a leakage flux, and it is the undesired path of the magnetic field. So magnetic field lines jo hai uska kya hota hai ki ye particular leakage ki wajah se you required more MMF. okay, more MMF is like you are supposed to supply the higher amount of current to provide the same magnetic effect. ओके, इतना क्लियर हुआ सबको? परफेक्ट, परफेक्ट। ओके, नाउ गोइंग टू द नेक्स्ट पॉइंट, व्हेन वी हैव अ एयर गैप, ओके, व्हेन वी हैव अ एयर गैप, और वी कैन से दैट द ब्रेकेज ऑफ मैग्नेटिक कोर या मैग्नेटिक मटेरियल का अगर ब्रेकेज होता है थोड़ा सा भी, तो वो ब्रेकेज की वजह से यू कैन हैव अ फ्लो ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, मैग्नेटिक फ्लक्स फ्रॉम द एयर। एयर से क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ, लीस्ट रिलक्टेंस पाथ से क्या होता है, जाने की कोशिश करता है, बट बिकॉज ऑफ द फ्लक्स डेंसिटी, बिकॉज ऑफ द फ्लक्स डेंसिटी, दिस पर्टिकुलर मैग्नेटिक लाइंस आर नॉट इन अ पोजिशन टू गो थ्रू फ्रॉम वन टू अनदर प्लेस, सो दे टेक एन अनदर रूट वेयर द फ्लक्स डेंसिटी इज लोअर। फ्लक्स डेंसिटी लोअर है, इसका मतलब क्या है, देयर इज नो एनी अदर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं है वहां पे, ओके? तो वो क्या होता है, यहाँ से आपके कोर से बाजू में हटके ये फ्लक्स क्या होता है, दूसरे जगह पे जाता है, मतलब उसके सर्किट को पूरा करता है। नाउ दिस हैपेंस व्हेन दिस एयर गैप इज मोर, जितना ये एयर गैप ज्यादा होता है उतना ये फ्रिंजिंग जो है वो ज्यादा होता है, ओके? बट स्मॉल गैप के लिए ये फ्रिंजिंग नहीं के बराबर होता है, वेरी स्मॉल, ओके? और उसका कुछ इफेक्ट भी ज्यादातर हम देख नहीं पाते हैं हमारे मैग्नेटिक सर्किट के परफॉर्मेंस पे। सो फ्रिंजिंग जो फ्लक्स होता है वो इस तरह से होता है, लीकेज फ्लक्स जो होता है वो कॉइल के सराउंडिंग में होता है। सो इफ दिस फ्लक्स वी कॉल इट एज लीकेज फ्लक्स, देन दिस फ्लक्स वी कैन कॉल इट एज अ दिस फ्लक्स। कौन सा वाला, ये साइड वाला, ये बीच वाला नहीं, बीच वाला जो है दैट इज अ यूजफुल फ्लक्स, बट ये कोर के पाथ के हटके जो है ना, कोर का पाथ छोड़ के जो बचा हुआ फ्लक्स है उसे हम कहेंगे फ्रिंजिंग, फ्रिंजिंग फ्लक्स। तो वो हमारे कुछ काम का नहीं रहता है, बिकॉज वी आर नॉट कंसिडरिंग द फ्रिंजिंग फ्लक्स इनटू अकाउंट व्हेन वी आर डिजाइनिंग द मैग्नेटिक सर्किट्स, ओके? सो आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा, राइट? सो दिस इज व्हाट वी कॉल इट एज अ मैग्नेटिक लीकेज एंड मैग्नेटिक फील्ड फ्रिंजिंग। अंडरस्टूड एवरीवन? टाइप यस इन द चैट बॉक्स।